दोस्तों नमस्कार। ये अल्टोस कंपनी का हिल कफ सायरप जो कफ और कोल्ड के लिए उपयोग किया जाता है। कफ सायरप ये हर्बल रेमेडी फॉर कफ विद एडिशनल बेनिफिट्स ऑफ तुलसी और हनी। आइए हम जानते हैं इसका उपयोग करने से नई व पुरानी खांसी, निमोनिया में बुखार आदि पूर्णतया उपयोग। इसमें मुलहटी, तुलसी, वसाका आदि जड़ी बूटियों के तत्व से जो छाती और गले के विकारों में सर्दियों से अचूक औषधि है। 1 से 3 वर्ष के बच्चों को आधा से 1 चम्मच, 3 से 10 वर्ष के बच्चों को 1 से 2 चम्मच, 10 वर्ष के बड़े को 2 से 3 चम्मच दिन में 3 बार। MRP 85, डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस आपको कम लगती है। अल्टोस एंटरप्राइजेस लिमिटेड का ये प्रोडक्ट है। ये बहुमूल्य जड़ी बूटी से बना है। याष्टी, वसाका, कांत कसरी, कासनी, पुदीना, तुलसी, शूथी, नवसागर और सत पुदीना जैसे बहुमूल्य और हर्बल जड़ी बूटियों से बना है। ये आयुर्वेदिक प्रोप्रिएटरी मेडिसिन है। अल्टोस हिल कफ सायरस ये सभी अल्टोस सेंटर में अवेलेबल है 100 ml में। तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं 8007618616। थैंक यू, नमस्कार।